नंबर 1, खाना खाने के बाद तुरंत सोने से कानों में दिक्कत आने लगती है। नंबर 2, अगर आपके पेशाब में जलन आती है, 1 हफ्ते लगातार तुलसी के पत्ते चबाने से पेशाब में जलन खत्म हो जाती है। नंबर 3, अगर आप दूध के साथ किसी भी प्रकार की दवाई लेते हो तो यह गलत है, क्योंकि दूध के साथ किसी भी प्रकार की दवाई नहीं ली जाती। नंबर 4, जिन लोगों को ज्यादा खांसी हो रही हो तो उनको शहद चाट कर खाना चाहिए, खांसी में आराम मिलता है। नंबर 5, आपके पेट में अगर दर्द हो रहा हो तो 1 चम्मच हल्दी खा ले, आपको तुरंत पेट दर्द में आराम मिलेगा।